तरबूज ले लो, तरबूज तरबूज ले लो। अरे भाई साहब, ये तरबूज तुम फ्री में दे रहे हो क्या? हाँ, तब मैं एक ले करके खा सकता हूँ ना? बहुत ही बढ़िया ये तुम्हारा तरबूज। हाँ, मैं ऐसी क्वालिटी के तरबूज बेचता ही हूँ। ये लो टिश्यू पेपर, अपना मुंह पोंछ लो। मैं चलता हूँ, ठीक है? अरे रुको तो सही, पहले पैसे तो दे जाओ। किस बात के पैसे? तुमने तो यहाँ पे बोर्ड लगा रखा है फ्री का है। हाँ, तो टिश्यू पेपर का पैसा कौन देगा? टिश्यू पेपर के कौन से पैसे होते हैं? यहाँ पे मैंने लिख रखा है टिश्यू पेपर के 50 रुपए तुम्हें देने पड़ेंगे। हाँ, इस टिश्यू पेपर के 50 रुपए ले रहे हो तुम? देता हूँ, लेकिन आप लोग वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दो।